जय श्री राम। टीम आरपी रॉक्स। चेक करो क्या हाल है? क्या करें माइक दो फटी फटी सी टोन आएगी। अच्छा चलो जैसे शाम भी है जैसे शाम टॉप तक भी लेना खाली दोनों मॉनिटर्स को थोड़ा कम कर दे बाकी साइड पे जो बैलेंस बना ठीक है जी ठीक है सारे खोल दो ना टॉम खोल दो वही टॉप 1 2 1 2 3 4 10-15% डाउन कर और यहाँ खोल दे थोड़ा सा राधे पंच के साथ देखेंगे ब्रीथ में इसमें थोड़ा सा डाला यहाँ पे इसमें थोड़ा सा बढ़ सकता है We are good to go. Love you.